अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अल हसन दवा खाना की तरफ से हकीम अहमद दाऊद चिश्ती आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जिस मौजू पे बात करना चाहता हूँ वो है सीना, छाती की बीमारी के लिए खांसी, एलर्जी, दमा। कुछ लोगों का या पुराने हकीमों का ख्याल है कि दमा दम के साथ जाता है, लेकिन ये बात गलत है। दमा कोई अल्लाह ताला ने कोई ऐसी मर्ज़ ही नहीं बनाई जिसका अल्लाह ताला ने शफा न रखी हो। मर्ज़ बनाई है तो साथ इलाज भी बना दिया है, सिर्फ इंसान की तहकीक और तशख़ीस होती है। तो मेरे हमारे जो हुक्मा हजरात, हमारे ख़ानदानी हुक्मा है, तकरीबन 1000 साल पुराने ख़ानदानी हुकूमत आ रही है, तो उनकी रिसर्च, मेरी अपनी ज़ाती भी रिसर्च में इसका एक शाफी इलाज है। पुरानी खांसी है, सीना जकड़ी जाता है, फेफड़े जकड़ जाते हैं, सांस की नालियाँ तंग हो जाती हैं, इनके अंदर बलगम चमट जाती है, तो इसके लिए वो एक दौरानिया होता है सांस की तंगी का। इस सांस की तंगी को दूर करने के लिए हमारे दवाखाने पे एक अच्छी से अच्छी नुस्ख़ाजात मौजूद हैं, जो मैं अपने लोगों को, अपने मरीज़ों को इस्तेमाल करा रहा हूँ। उसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे आ रहे हैं। बाकायदगी से खांसी है, खांसी के साथ साथ सांस की तंगी हो जाती है, छाती में दर्द हो जाता है, बुखार इसकी वजह से हो जाता है, खांस खांस कर आंखें और मुंह के ऊपर वरम आ जाता है, सोजिश आ जाती है, उसका एक इलाज है। तो कुछ अद्वियात हैं जिसके लिए हमने सबसे पहले हसन कफ केयर, यानी कि खांसी का एक मुकम्मल इलाज, फेफड़ों के लिए, छाती के लिए, बलगम के लिए। अगर फेफड़े बलगम बना रहे हैं, दिमाग के अंदर से केरा गिर रहा है, बलगम गिर रही है, तो उसका भी एक इलाज है। तो हमने ऑपरेशन से इसका ज़्यादा फ़ायदा किया है। हमने लोग ऑपरेशन बनाया है, पटकंडा है, इसका हमने एक मुरक्कब तैयार किया है, नमक निकाला है। अर्जेंट तो नहीं, 2-4 दिन बाद दवाई असर शुरू करती है, और एक ख़ास दौरानी है। जितनी पुरानी मर्ज होती है उसका ज़्यादा इलाज होता है, 3-4 महीने, 6 महीने। जिसको दमा है उसका हम मुकम्मल इलाज करते हैं। अगर किसी के अंदर इसी के साथ साथ टीबी है, वो भी ख़त्म हो जाती है इसके। और उसके बाद अगर बुखार है, छाती की वजह से, सांस की तंगी की वजह से इंसान के अंदर बुखार आ जाता है, जिस्म में दर्द होती है, तो वो दिमाग को फ्रेश करता है, दिमाग और फेफड़ों को। सांस की तंगी दूर हो जाती है, बलगम ख़त्म हो जाती है, खांसी ख़त्म हो जाती है, और इंसान सेहतमंद बनना शुरू हो जाता है। तो अगर किसी को तकलीफ़ हो, दमे की तकलीफ़ हो, किसी को खांसी ना जा रही हो, छाती में दर्द हो, बलगम जकड़ चुका है, सीना जकड़ चुका है, बच्चों को, बूढ़ों को, नवमौलूद बच्चों को, 100 साल बूढ़ों को, जो भी है हमारे है, तो आप हमारे दवा खाने पर तशरीफ़ लाएँ और हमारी दवाइयों से इस्तेफ़ादा हासिल करें। अल्लाह हम सबको हामी नासिर। अस्सलाम वालेकुम।